चाल मेरे भाइयों। तो मैं बात कर रहा हूँ वन प्लस 15T के बारे में, लॉन्च बाय चाइना। भाई साहब ऐसे वन प्लस फोन है ना इंडिया में निकालता, चाइना में पावरफुल फोन निकालता रहता है। तो इसी में पावरफुलों में से ये वन प्लस 15T के बारे में बात कर रहा हूँ। स्नैपड्रैगन 8 Gen 5 का प्रोसेसर और 6.32 इंच की 1.5 के रेजोल्यूशन के साथ 164 हर्ट्ज रेट के 165 हर्ट्ज रेट के साथ है बेस्ट पावरफुल डिस्प्ले और 7500 mAh की डिस्प्ले 100 वोल्ट के फास्ट चार्जिंग के साथ और वायरलेस भी चार्ज हो सकता है। 50 वोल्ट की कैपेसिटी है और IP69K की रेजोल्यूशन के साथ 50 मेगापिक्सल का सोनी का बेस्ट से बेस्ट कैमरा है भाई साहब, जो DSLR को टक्कर देता है। बेस्ट फोन है। पता नहीं वन प्लस ऐसे फोन इंडिया में क्यों लॉन्च नहीं करता, पर चाइना में तो करता रहता है। चलो।